छींकने के बारे में ऐसी कौन सी बात है जो लोगों को नहीं पता? आप शायद खुद को तैयार कर लें, क्योंकि आपकी छींक आपके सोचने से कहीं ज्यादा तेज होती है। वाइल्ड नंबर्स के लिए रेडी हैं? हर बार जब आप छींकते हैं तो आप हवा में लगभग 100,000 कीटाणुओं की एक शॉकवेव छोड़ते हैं। यह ऐसा है जैसे आपकी नाक एक जर्म तोप बन गई हो, ज्यादातर कारों के चलने से भी तेज कीटाणु फैलाना। तो अगली बार जब आपको अपनी नाक में गुदगुदी महसूस हो, याद रखें आप एक छोटा तूफान लाने वाले हैं। इसीलिए अपनी कोहनी या टिश्यू में छींकना बहुत जरूरी है। मजेदार बात, आप अपनी आंखें खुली रखकर छींक नहीं सकते, चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लें। और कूल बातों के लिए क्यूरियस रहें। अगले वीडियो में मिलते हैं।